हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे चैनल में। तो आज हम आए हैं श्रीकोट फार्म में, तो जिनके ओनर का नाम है दीपक भाई। मिलते हैं दीपक भाई से और बातचीत करेंगे कि आज हमारे व्यूअर्स को क्या दिखाने वाले। नमस्कार दीपक भाई। नमस्कार नमस्कार। तो आज हमारे व्यूअर्स को क्या दिखाने वाले हो? गुजरी, सिरोही और अजमेरी की बकरियां प्रेग्नेंट। अच्छा, तो ये जो बकरी आपके पास अवेलेबल है, तो ये अभी सेल आउट पे है कि बिक चुकी है? सेल आउट हो चुकी है और हाजिर भी है। अच्छा, यानी कि कस्टमर का माल है। हाँ। और ये कहाँ पर जाएगा? ये जाएगा नागपुर। नागपुर में जाने वाला है। हाँ। ठीक है। तो ये जो बकरियां है अपने पास, तो कितने महीने की गाभिन बकरियां है? 2 से 3 महीने की गाभन है बकरियां। सिर्फ एक ही पॉट है, पहली बार की प्रेग्नेंट बकरी है। अच्छा, पहले बार की? सारी बकरियां दूसरी भी जाती है। अच्छा, तो ये पहली बार की अगर प्रेग्नेंट बकरी है वो सामने तो ये मतलब कि इसका जो पहली बार की प्रेग्नेंट बकरी रहती है और सेकंड ब्याज की रहती है, उसमें काफ़ी कितना फ़र्क रहता है? फर्क कोई नहीं रहता। ये पहली बार में एक ही बच्चा देगी। अच्छा। उसका स्ट्रक्चर और उसका स्ट्रक्चर देख लो, सेम ही है। सेम ही आता है, बिल्कुल। यानी कि जो सेकंड टाइम की प्रेग्नेंट बकरी अब लेना प्रेफर करते हैं कि फर्स्ट टाइम की लेना प्रेफर करते हैं? सेकंड टाइम की लेना प्रेफर करते हैं, लेकिन ये बच्ची हमको खूबसूरत दिखी। अच्छा, इसलिए पार्टी के लिए हमने खरीदी है। अच्छा। और अगर पार्टी मना करेगी तो हम रख लेंगे। अच्छा, यानी कि मतलब ऐसे लिए कि भाई अपने को रखने के बाद ऐसे हिसाब से लिए हाँ, कि भाई अगर नहीं भी लेता तो कोई हम रख कोई लेंगे। बात नहीं। अच्छा, यानी कि जो अच्छी चीज़ होती है उसको आप लेके भी आते हैं, छोड़ते नहीं है वहाँ पर। तो जैसे कि बकरियाँ कितने साल, मतलब कितने महीने की होगी? साल भर की होगी? नहीं रे, साल भर के ऊपर की 18 महीने 20 महीने की। अच्छा, 18-20 महीने की बकरियाँ रहती है। है। और ये कितने दांत पे रहती है? ये दांत कम इश्यू नहीं करता है। 6 दांत 8 दांत फ्रेश हो, हाँ। दांत का इश्यू नहीं रहता है। अच्छा, यानी 6 दांत की कोई चल जाती है इसमें दांत पर, यानी कि उसको दांत का एक कोई स्ट्रक्चर होना चाहिए। मेन चीज क्या, स्ट्रक्चर होना चाहिए। स्ट्रक्चर अच्छा होगा तो बच्चे अच्छे निकलेंगे। सही बात है, यानी स्ट्रक्चर के हिसाब से अगर काम करती है। बिल्कुल। तो जैसे कि बकरी आप किस हिसाब से सेल आउट करते हैं? 260 रुपये किलो। 260 रुपये किलो के हिसाब से आप सेल आउट करते हैं? प्रेग्नेंट बकरी आपको मिल जाएगी 260 रुपये किलो। सिरोही, गुजरी और अजमेरी की बात कर रहा हूँ। अच्छा। और वही उसी के बच्चे चाहिए आपको तो 280 रुपये किलो मिलेंगे। उसके बच्चे 280 रुपये किलो के हिसाब से मिलेंगे। बिल्कुल। तो जैसे कि ये बकरियाँ रहती है आप 280 रुपये किलो के हिसाब से अगर बच्चे बेचते हैं और बकरियाँ 260 के हिसाब से बेचते हैं, तो लोग अधिकतर बच्चे लेके जाना ज़्यादातर रखते हैं। लेकिन आपका राय क्या है कि क्या लेके चालू करना चाहिए? प्रेग्नेंट बकरी लेके चालू करना चाहिए। बिजनेस को प्रेग्नेंट बकरी से शुरुआत करनी चाहिए कि उसका फायदा क्या होता है? रोटेशन फास्ट रहता है ना। प्रेग्नेंट बकरी का रोटेशन फास्ट रहता है। अच्छा। प्लस उसको ट्रांसपोर्टेशन कराओ, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हाँ। क्योंकि बच्ची ये बकरी मान लो 2 सीजन 2 बार देखती है। एक सीजन 2 बार देख चुकी है। सही बात है। अब सब बगल के बारे में बच्चे हैं 4 महीने के 5 महीने के। अब उससे सिर्फ गर्मी का उससे सर्दी देखी है। अच्छा, तो ये जो मतलब कि एक ही सीजन देखा होता है उसमें प्रॉब्लम आती है? और ट्रांसपोर्ट में प्रॉब्लम आती है ना। ट्रांसपोर्ट कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, वो तो ये तो कटिंग का माल है तो उसको प्रॉब्लम नहीं है। वो तो जाते कटेगा। जाते कटेगा। अच्छा। पालने वाला माल तो आपको रखना है जिनकी पालने वालों को प्रॉब्लम हो जाती है कि भाई पालने वाला अगर मोर्टालिटी ज्यादा होती है। बिल्कुल, यानी उसका बकरी में मोर्टालिटी नहीं होती, उसका धन अटक जाता है। अच्छा, और जैसे कि प्रेग्नेंट बकरियों में जो बच्चे पे मरते होंगे अगर प्रेग्नेंट बकरी का रहता है कुछ, यानी बच्चे रास्ते में नहीं, रास्ते में नहीं, अगर मान लो को फार्म के अंदर मर भी जाता है तो उसके पास तो प्रेग्नेंट बकरी अवेलेबल ही है। हाँ, तो उसको कोई फर्क नहीं पड़े। मान लो उसने ये 50 बकरी लेके जा रहा है बंदा हमारा, बरोबर है। हाँ, उसने 100 बच्चे दे दिए। 100 बच्चों में मान लो 25 बच्चे मर गए, तो उसका पेट का पानी नहीं लेगा, क्योंकि उसने तो धन बकरी पे लगाया था ना। बकरी पे धन था ना। और बकरी फिर से दोबारा बच्चा देने के लिए खड़ी है ना। हाँ, सही बात है। यानी एक प्रकार की फैक्ट्री हो गई कि माल निकलते जा रहा है, आप मलाई खा रहे हो बेट बस। तो मतलब कि इसकी मलाई कब तक, मतलब ये समझ लो बच्चा कब तक आना स्टार्ट हो जाता है कमाई? उसके ना माल रोटेट करता रहना पड़ता है। अच्छा। मान लो ये बकरी आपको पसंद नहीं आ रही है, उसको प्रेग्नेंट करके बेच दो और उसकी नस्ल में अब बकरी तैयार हो जाएगी फिर। अच्छा, तो जैसे कि उसकी 1-2 नस्ल ले लो, उसके बाद आप रोटेशन करते रहो, यानी कि सेल आउट भी करते रहो, उसको भी दूसरी लेते रहो, मतलब कि उसका रोटेशन चलाते रहो। लेना दूसरा है ही नहीं ना। हाँ, बकरी प्रोडक्शन भी मिल जाएगा। सही बात है, इसकी बकरियां निकलेगी। मान लो अभी लेके जा रहा है 50, अब 100 बच्चे निकलेंगे, 100 में से 50 तो बकरी निकलेगी। सही बात है।
50-50 का रेशियो रहता है। हाँ 50-50 का रेशियो आता ही आता है। तो इसके अंदर 50 बकरी अगर निकल गई तो उसको बड़ी कर लो। उसकी बड़ी कर लो। सही बात है। और जो बकरा अच्छा दिखे और उसको दोबारा बड़ा कर लो। प्रेग्नेंट करके उसको दोबारा भी नस्ल लो और तीसरी बार में बेच दो। सही बात है। यानी आपका धन भी फ्री होता रहेगा और आपके पास फ्रेश बकरी आती रहेगी। आती जाती रहेगी। सही बात है। रोटेशन करता रहना पड़ता है। अच्छा, तो जैसे कि दीपक भाई ये बात बताइए कि जो प्रेग्नेंट बकरियां रहती है, प्रेग्नेंट बकरी को ट्रांसपोर्ट कराने में कोई प्रॉब्लम फेस नहीं, कोई प्रॉब्लम फेस नहीं होता। हमारा माल अभी जो आसाम में जा रहा है। हाँ छोटे बच्चे जा रहे हैं। तो कटिंग का है ना? कटिंग का है, लेकिन छोटे बच्चे आसाम में जा रहे हैं। अच्छा। हमारा माल त्रिपुरा तक जाता है, उससे भी आगे त्रिपुरा तक प्रेग्नेंट बकरी जाती है। तो मुझे एक बात बताइए कि जैसे कमेंट हमारे पास आया था, अभी कमेंट की बात करते हैं कि कमेंट एक बात आई थी कि भैया आपका बिहारी श्री गोट फार्म भी है और श्री गोट फार्म भी है। हाँ? तो मतलब कि आपके पास दोनों फ्रेंचाइजी है? दोनों हमारी आईडी एक ही है। अच्छा, एक ही ओनर है। अच्छा, तो मतलब कि आप उनका हमारे व्यूअर्स को एक बात जानकारी दीजिए कि भाई दोनों आप ओनर एक ही है? हाँ, दोनों एक ही है। हाँ, ओनर एक ही है। दोनों एक ही है। सिर्फ प्राइवेट लिमिटेड फार्म हमारा हाँ। बिहार गुड फार्म से चल रहा है। सही बात है। और आपका श्री गोट फार्म ऑनलाइन है? ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है, यानी कि आपकी दोनों फ्रेंचाइजी है, आप दोनों के ओनर एक ही है। श्री गुड फार्म प्राइवेट लिमिटेड नहीं है, बिहार गुड फार्म प्राइवेट लिमिटेड है और दोनों के ओनर एक ही है। दोनों के ओनर एक ही है, बिल्कुल। ये वो पार्टनरशिप में होगा और ये सोलो में होगा? सोलो में। सही बात है। यानी ये आपका मतलब कि मोटो क्या है कि आप श्री गोट फार्म से आप अभी ऑनलाइन अपने आइडेंटिटी बता रहे हैं, तो श्री गोट फार्म का मोटो क्या है आपका? भाई उसके अंदर क्या होता है, हर एक कोई भी फार्म पे 3-3, 4-4 आईडी चलती है। सही बात है, सही बात है। यानी कि आपके पार्टनर बिहार श्री गोट फार्म नाम से चला रहे होंगे, तो आपने भी सोलो प्रायोरिटी से अपनी आइडेंटिटी बना दी कि श्री गोट फार्म नाम से भी कर सकते हैं। तो यानी कि जेन्युइनली दोनों तरफ से मिलेगी? हाँ, दोनों तरफ से मिलेगी। बिल्कुल दोनों तरफ से मिलेगी। सही बात है। यानी कि अगर आपको कॉन्टैक्ट नंबर बता दीजिए कि आपका क्या कॉन्टैक्ट नंबर है? हमारा फार्म अजमेर राजस्थान में है, जनाना हॉस्पिटल से 2 किलोमीटर दूरी पे है, शिखर रोड पे है, रेलवे स्टेशन से 8 किलोमीटर दूरी पे है और बस स्टैंड से 6 किलोमीटर दूरी पे है। अच्छा, और जैसे कि आपके पास एनी टाइम कोई फार्म पे विजिट करना चाहता है तो आप उसको लेने के लिए पहुंच जाएंगे? हाँ, पहुंच जाएंगे। अब मेरा व्हाट्सअप नंबर और कॉलिंग नंबर आप मैं दे रहा हूँ आपको, 7067634620। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी है, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर भी है। अच्छा, आप डायरेक्ट टिकट सेंड करके भी आ सकते हो और डायरेक्ट भी आ गए तो हम लेने भी आ जाएंगे। जी बिल्कुल, बहुत अच्छी जानकारी थी ये तो। और मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, कुछ नई जानकारी ऐसी हम लाते रहेंगे। तो नोटिफिकेशन आइकन जरूर दबा दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन आइकन जरूर दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपकी किस टॉपिक पे चर्चा करना चाहते हैं। आपका कमेंट हम पढ़ते हैं, उस पर हम रिप्लाई भी करते हैं। आपका कमेंट आया था कि ओनर दोनों एक ही नाम से क्यों है, तो उसका भी आपको हम रिप्लाई दे चुके हैं। तो आप कमेंट बताइए, हम कमेंट आपका पढ़ते हैं और आपका कमेंट ऑफ द डे जो रहेगा, ज़्यादा को तो ज़्यादा कमेंट करिए, जो अच्छी कमेंट रहेगी हम उसको हाईलाइट भी करेंगे। तो मिलते हैं अपन अगले वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि आप तक नई जानकारी हम लाते रहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।